एक हरे भरे जंगल में एक बड़े बरगद के पेड़ पर एक शरारती मगर बहुत चतुर बंदर रहता था। वह पेड़ों पर झूलता, फल खाता और मज़े से गाना गाता। उसी जंगल में रहते थे तीन और जीव, एक खूंखार बाघ, एक धूर्त सियार और एक ताकतवर भालू। तीनों में एक बात कॉमन थी, खूब सारा खाना पाने की लालच। एक दिन बाघ गरज कर बोला, इस जंगल का राजा मैं हूँ। आज मैं उस बंदर को पकड़कर खाऊंगा। हर बार वह पेड़ पर चढ़कर बच जाता है, लेकिन अब नहीं। सियार हंसते हुए बोला, अरे बाघ भाई, ताकत से सब कुछ नहीं होता, अक्ल चाहिए। उस बंदर को मैं नीचे उतार सकता हूँ। भालू भी बोला, ना, बंदर को पकड़ने का काम तो मेरा है, मैं सबसे बड़ा और ताकतवर हूँ। तीनों आपस में बहस करने लगे। बंदर ऊपर से सब सुन रहा था। उसने सोचा, ये सब मुझे पकड़ने आए हैं, लेकिन अगर मैं अक्ल लगाऊं तो इन्हें आपस में ही लड़वा दूं। बंदर बोला, अरे बाघ भाई, तुम्हारे जैसा ताकतवर कोई नहीं, तुम चाहो तो मुझे तुरंत पकड़ सकते हो। बाघ गर्व से मुस्कुराने लगा। सियार ने ताना मारा, शक्ति से सब कुछ नहीं होता, मैं दिमाग से बंदर को नीचे बुला सकता हूँ। भालू भी गरजा, नहीं, यह काम मेरा है। तीनों का झगड़ा और बढ़ गया। सियार ने एक चाल चली। उसने कहा, बंदर को कहो कि पेड़ के नीचे मीठे फल गिरे हैं, वह लालच में उतर आएगा। बंदर ने हंसकर कहा, अगर सचमुच मीठे फल है तो पहले तुम लोग चख कर दिखाओ। तीनों लालच में पड़ गए और जमीन पर गिरे कच्चे फल खाने लगे, लेकिन वे फल खट्टे और कड़वे थे। तीनों के मुंह बिगड़ गए। बंदर खिलखिलाकर बोला, देखा, लालच करने वालों के हिस्से में खट्टे फल ही आते हैं। बंदर खिलखिलाकर बोला, देखा, लालच करने वालों के हिस्से में खट्टे फल ही आते हैं। अब बंदर ने नई चाल चली। उसने सियार से कहा, सियार भाई, तुम सबसे चालाक हो, अगर तुम मुझे पकड़ लोगे तो मैं तुम्हें एक खजाना दूंगा। सियार लालच में आकर अकेले ही बंदर को पकड़ने बहा। बंदर ने झटपट एक सूखी टहनी तोड़कर सियार के सिर पर दे मारी। सियार चिल्लाता हुआ भाग गया। बाघ गुस्से से गर्जने लगा, यह सियार धोखेबाज है, अकेले खजाना लेना चाहता था। भालू भी बाघ से भिड़ गया। दोनों में भयंकर लड़ाई होने लगी। बंदर ऊपर से मजे लेकर बोला, तुम लोग मेरे पीछे पड़े थे, लेकिन अपने लालच और झगड़े में खुद ही दुश्मन बन गए। अक्ल से काम लो तो नुकसान से बच सकते हो। आखिरकार बाघ, सियार और भालू थककर गिर पड़े। वे समझ गए कि लालच ही उनकी हार का कारण बना।